अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों ये मेरे पास ना माबी अमेरिकन मशीन का डोर लॉक आया। इसको आप लोगों को सही करने का तरीका बताता हूँ कि इसको इस तरह ओपन करते हैं। ये देखें, इस तरह ओपन किया इसको, और ओपन करने के बाद ये ओपन किया इसको। ओपन करने के बाद ये देखें, इसके अंदर ये लिक्विड गया हुआ है, जिसकी वजह से ये सही तरह वर्क नहीं कर रहा। आप इसको वर्क करा के देखते हैं। इसको ये यहाँ से साफ़ करेंगे और ये वाला पॉइंट भी साफ़ करेंगे। ये इधर लगता है पॉइंट, ये नीचे। इसको साफ़ करेंगे, ये अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो जाएगा। ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा लाइक शेयर और कमेंट्स किया करें लाजम। अगर मैंने आपको सारा सही तरह साफ़ करके और फिटिंग करके चेक कराया तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, लेकिन इसमें फॉल्ट यही आता नहीं, इसमें और फॉल्ट ज़्यादा नहीं आता। बाकी वीडियो को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को लाजम दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।